और इसीलिए मैं तुम्हारा भाई बचपन की बातों का विश्वास नहीं करता। तो देखो, तुमने भी कहीं ना कहीं सुना होगा कि जब भी हमें कोई याद करता है तो हमें हिचकी आती है। बस भाई यही सोचकर मैं खुश होता था, पर इसका असली कारण क्या है मैं तुम्हें बताता हूँ। तो देखो, जब भी हम सांस लेते हैं तो हमारे लंग्स डुचुक डुचुक करके ऊपर नीचे होते हैं और इन्हीं के नीचे एक मसल होती है जिसे डायफ्राम बोलते हैं। तो ये भी लंग्स के साथ ऊपर नीचे होती है। पर होता क्या है, जब भी हम ठूस ठूस के जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या फिर हम ज्यादा खाना खा लेते हैं तो हमारा पेट फूल जाता है, जिसकी वजह से डायफ्राम को प्रॉपर जगह नहीं मिल पाती लंग्स के साथ डुचुक डुचुक करने के लिए, और इसीलिए लंग्स भी ठीक से काम नहीं कर पाते, जिसकी वजह से विंड पाइप पर मौजूद एपिग्लोटिस मसल को दौरे पड़ने लगते हैं, जिससे हमें हिचकी आती है।